बहुत से लोग पूछते हैं कि इसके अंदर क्या रहता है और ये पानी को गर्म कैसे करता है। तो चलिए इसके अंदर क्या रहता है खोल के देखते हैं। तो गाइस मैंने ओपन कर लिया और ये देखो इसके अंदर एक स्प्रिंग और एक तरह का पाउडर आता है। देखो ये देखो, ये पता नहीं यार, मुझे नाम नहीं पता, ये सर्च कर लेना गूगल में चाहो तो। यही गर्म करता है। और इस्त्री में जो है, इस्त्री में भी यही तरह का पाउडर रहता है, उसमें सिलाव रहता है। और ये है तांबा।